दोस्तों ये लड़की जादुई दीवार के ऊपर अपने मोबाइल को फेंकती है तो इसे इस जादुई दीवार के ऊपर से एक मोबाइल के बदले 2 मोबाइल मिलते हैं, जिसे देख के लड़की खुश हो जाती है और खुशी खुशी अपने घर चली जाती है। और ये सब देख के लड़का भी इस दीवार के ऊपर एक गुलदस्ता फेंकता है तो इसे भी इस दीवार के ऊपर से एक गुलदस्ते के बदले 2 गुलदस्ते मिलते हैं। जिसके बाद ये लड़का इन गुलदस्तों को उठाकर इन दोनों लड़कियों के पास चला जाता है और इन दोनों लड़कियों को प्रपोज कर देता है। और ये सब देख के लालची लड़का चौंक जाता है और ये भी दौड़ते हुए अपने घर चला जाता है और अपने घर से यहाँ पर एक थैले में ढेर सारे पैसे लेकर आता है और एक नोट के गड्डी को दीवार के ऊपर फेंकता है तो इसे भी एक गड्डी के बदले 2 गड्डी मिलते हैं। जिसे देख इस लड़के के मन में और लालच आ जाता है और लालच में आकर अपने सारे के सारे पैसे को इस दीवार के ऊपर फेंक देता है। अब आखिर में इस लालची लड़के के साथ कुछ ऐसा होता है जिसे देख आप भी अपनी हंसी नहीं रोक पाओगे। लेकिन उससे पहले आप भी अपने माँ से दिल से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आखिर में इस दीवार के ऊपर से इस लालची लड़के के सिर पर एक जूता गिर जाता है और तभी ये लड़का बेहोश हो जाता है।